आप यहाँ साउंड देख रहे हो, साउंड आ रहा है। दोस्तों जैसे आप देख पा रहे हैं वो 1020 प्रिंटर है, इसमें एक साउंड आ रहा है हमारा, आपने पहले क्लिप में देख लिया होगा, ठीक है। ऑन करता हूँ, ये हमारे यहाँ से ऑन करते हैं इसको एक बार कुछ इस तरह से आप यहाँ साउंड देख लीजिएगा। ये साउंड आपने पहले सुना होगा इसमें थोड़ी देर पहले, ठीक है। सारे पार्ट चलिए यहाँ से मैं इसको रिमूव करना है इसके कुछ इस तरह से बाहर निकाल देता हूँ पैनल को, इसको देख लीजिएगा कुछ इस तरह से, ठीक है। ये ड्राइव गियर हमारे यहाँ पे दूसरा वाला ये हमारा एक्चुअली ख़राब हो चुका है, ठीक है। ये आप लोगों को दिखाता हूँ अभी, देख लीजिएगा इसके पूरे जो कट्टे हैं पूरे खराब हो चुके हैं, देख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे हम ये वाला गियर लगाएंगे, मिलने वाला, ये हमारा चेहरा, ठीक है। जब तक मैं इसको लगाता हूँ तब तक आप लोग चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो। इसको फिट कर दिया, ये देख लीजिएगा कुछ इस तरह से मैं इसको लगा दिया है, ठीक है। कपड़े सुंदर। इसको लगाने के बाद दोस्तों इसको करते हैं क्लोज, ऑन करते हैं यहाँ से और दिखाता हूँ। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ चल रहा है, साउंड ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर देना प्लीज़।